Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Dear students, this is lecture number 23, chapter number 6, The Ethics of Consumer Production and Marketing. Previous lecture mein humne pichle lecture mein humne iske चैप्टर के इंट्रोडक्टरी सेशन में जाना था कि हम क्या क्या चीजें इसके अंदर डिस्कस करेंगे. तो इस लेक्चर में हम फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस द टू केस स्टडीज विच विल एलैबोरेट द कंसेप्ट ऑफ दिस चैप्टर एंड हाईलाइट सम पॉइंट्स रिगार्डिंग कस्टमर्स एंड मार्केटिंग स्ट्रेटजीज एंड टैक्टिक्स दैट ऑर्गेनाइजेशंस यूज टू डिटेल द कस्टमर्स टू मोटिवेट द कस्टमर्स टू एक्सेल देयर सेल्स. The first case in this chapter is related to GM Motors. Someone customer buy a car from the GM Motors, General Motors. The warranty of that car engine was 5 years or 50,000 miles, whichever is earlier completed. The customer found that after some time, his car engine has some problem. When he checked the engine, the main block engine has some cracks, which is very serious regarding the safety of the customer, and it requires to replace with the new one. The customers went to the company and he claimed the warranty, which was 5 years or 50,000 miles. And because his car was not completed the 50,000 miles or the 5 years, that's why he went to the company and claimed his warranty. The checker or the expert of the GM Motors checked. When the checker checked the engine and also examined the whole car systems, he highlighted something new and explained that because the coolant was not reaching to the engine, that's why the engine heat up and get the cracks. Actually, the radiator was not working well. The thermostat was not supporting to the engine. Coolant or the water was not working properly with the engine. So the engine get cracks and broken down. And because of warranty of thermostats was only under a 12-month or 12,000 miles, which is already expired. So the GM motor is not responsible for this warranty because the customer did not care after warranty about regarding his thermostats and other things. So we cannot replace the new engine with the previous one, the broken one. And the customer need to pay for the new engine. And thermostats is not the responsibility of the company now because it is already completed his 12 months or the 12,000 miles. So it's out of warranty. So this is the first case where the technician or the company policy
did not explain while purchasing the car from the GM Motors that the connectivity of the different parts of warranty, like if the thermostat of the radiator was broken and its warranty is finished and he destroyed any part of car, they will not entertain the warranty of other part, even though that part has a warranty. So it is a information hiding strategy by the company, because if customer knows this, he must be careful and he tackled it. But because the GM Motors not clearly mentioned the things, and the technician of the GM Motors also shifted the matter from engine to thermostats, that's why customer get lost. And that loss hurt him, definitely. The second case on this chapter regarding the customer's ethical practice of the production and the services to the customer, that is a telephonic telecommunication organization, that is a AT&T Corporation placed in America. इनके ऊपर इल्जाम जो था वो ये था कि ये लोग जो हैं, जिस तरह से हम अक्सर कंप्लेन करते हैं जायज वालों के खिलाफ, यो फोन या दूसरे के, ये हम बैलेंस डलवाते हैं और बैलेंस डलवाने के बाद जो है वो खुद बहुत कई दफ़ा डाटा हमारा कम हो जाता है, कई दफ़ा 2-4 रुपए जो है हमारे ऐसे कट जाते हैं। तो ये डाटा स्टीलिंग का केस जो था इसके ऊपर था, इसको 15 मिलियन एक दफ़ा जुर्माना हुआ, एक दफ़ा 17 मिलियन जो है वो US डॉलर जुर्माना हुआ। फिर इनके ऊपर एक और केस हुआ 2010, AT&T was accused of fraud and deceit in a class action lawsuit that claimed the company intentionally, knowingly and artificially inflates the data usage. मैंने आपको बताया। अब एक इनके ऊपर और केस ये हुआ कि इनके जो सेल्समैन थे, जब भी कोई कस्टमर कॉल करता था कि हमें कुछ सस्ता पैकेज हो, जो अफोर्डेबल पैकेज है वो दें, या जो आपका अच्छा पैकेज है वो दें, तो ये क्या करते थे, इंटेंशनली इनके जो ऑपरेटर्स थे इन वो पैकेज बेचते थे, महंगा होता था और वो फैसिलिटीज देते थे जो कीमतन मिलती थी, अदरवाइज दूसरे पैकेज में वो फ्री भी हो सकती थी। तो इस तरीके से ये टेलीकम्युनिकेशन कंपनी जो है वो अपने कस्टमर्स को बेवकूफ बनाती रही, और ऑर्डिनरी कंज्यूमर could not check the accuracy of their bills because they did not have access to AT&T's internal engineering reports, nor to an expert who could understand those reports. वो जो reports थी उसके through ही ये सारा का सारा झंझट जो है वो चलता रहा और customer जो है वो लुटते रहे। AT&T has had to settle other charges of deceptive customer practices in New York, Florida, Washington, Texas, Louisiana, West Virginia, North Carolina, and several other states, as well as charge of nationwide deceptive practices. So, ये दोनों केसेस जो भी आपके साथ मैंने GM Motors के हवाले से डिस्कस किए हैं, और उसके बाद फिर AT&T जो कि एक टेलीकम्युनिकेशन कंपनी है जिसने डिफरेंट तरीकों के साथ गलत तरीके से अपने पैकेज बेच के, डाटा चोरी करके, इंटरनेट के मिनट्स जो हैं वो कम करके, या कॉल्स के अंदर से पैसे काट के कस्टमर को जो है वो पेट्र किया, और मुसलसल अपनी कंपेयर के थ्रू उनको बताया कि ये कंपनी अच्छी है, ये बेनिफिट्स हैं, ये बेनिफिट्स हैं, लेकिन जब एक्चुअल सेल का टाइम आया तो कस्टमर को जो है वो बेवकूफ़ बनाया गया, उसको बेवकूफ़ बना के उससे पैसे लूटे गए, और उसके बाद जब केस अदालत में गया और वो टेक्निकल रिपोर्ट जो थी वो चेक की गई, तो पता चला कि वाकईतन जो है AT&T जो है वो कंपनी कस्टमर्स को लूटती रही है, लिहाजा उसको उसके ऊपर जुर्माना पे करना पड़ा। अब जो ये दोनों के दोनों केसेस हैं, बेसिकली यहाँ पे मार्केटिंग की स्ट्रेटजी, इस तरीके से चीज़ें जो हैं वो नेगेटिव हाइड करनी है और पॉजिटिव जो है उनको पोर्ट्रे करना है, और प्लस जब ऑपरेशन और सर्विसेज फीड आफ्टर सेल सर्विसेज का टाइम आता है तो किस तरीके से कस्टमर को जो है वो पोर्ट्रे करना है, और उसके साथ चीज़ें जो हैं वो दूसरे नुक्ते पे आ जानी है। जिस तरह हमारे यहाँ भी बहुत सारे होते हैं, जब सेल हो रही होती है तो एग्रीमेंट में बहुत सारी चीज़ें इतनी बारीक बारीक होती हैं, कस्टमर पढ़ता भी नहीं, ना ही वो पढ़ने का मौका देते हैं, लेकिन क्या होता है कि जब कभी कोई खुदा न खासा मसला बनता है और हम उस कंपनी के पास जाते हैं, तो देन वी हैव टू फेस द म्यूजिक।
फिर हमें पता चलता है कि एक्चुअली शरायत तो ये थी, ये मसला था, ये मसला था, ये इशू था, लिहाजा हमें फिर इन चीज़ों का इतराक होता है। लेकिन इसके लिए मैंने जैसे कि लास्ट लेक्चर में बताया था कि कंज्यूमर कोर्ट्स के नाम से एक फैसिलिटी हमारे मुल्क में प्रोवाइड की गई है गवर्नमेंट की तरफ से, तो अगर हमें कोई इस तरह का एक्सपीरियंस होता है तो हम कंज्यूमर के कोर्ट में जाके एक सिंपल पेज पे एप्लीकेशन दे के उस सेलर के खिलाफ या मैनुफैक्चर के खिलाफ कंप्लेन जो है वो दर्ज कर सकते हैं और उसके ऊपर हमें कोई खर्चा भी नहीं देना पड़ता। कंज्यूमर्स आर आल्सो बम्बार्ड बाई डेली ईमेल्स वगैरह, ये जो मैं बात कर रहा था कि डेली एडवर्टीजमेंट के थ्रू ईमेल्स आपको आ रही हैं, आपको ब्रोशर्स मिल रहे हैं, आपको सोशल मीडिया पे कंपेन्स मिलती हैं, तो इस तरीके से कस्टमर को मेंटली तौर पे कैमोफ्लेज करके और आपको जो है वो हाइपनोटाइज किया जाता है साइकोलॉजिकली, ताकि आप जो है वो चीज़ जो है वो बार बार देखने के बाद खरीदें। लेकिन इकोनॉमिस्ट का कहना ये है कि ये जो एडवर्टीजमेंट है, एडवर्टाइजिंग एक्सपेंडिचर्स आर अ वेस्ट ऑफ रिसोर्सेज एंड सोशियोलॉजिस्ट बेमोन द एक्चुअल इफेक्ट्स ऑफ एडवर्टाइजिंग। अब इकोनॉमिस्ट या सोशलिस्ट का तो एडवर्टीजमेंट के बारे में कोई अच्छा ख्याल नहीं है, इकोनॉमिस्ट तो कहते हैं ये वेस्ट ऑफ रिसोर्सेज है और ये गलत है सारा का सारा, और जो सोशियोलॉजिस्ट हैं वो भी इसको एक बुरा ख्याल करते हैं और कहते हैं ये एक कल्चर को तबाह करने का सबब बनती है और ये एक नेगेटिव एस्पेक्ट है, इसकी वजह से कस्टमर हमेशा जो है वो धोखा खाते हैं और इसमें प्रॉब्लम फेस करते हैं। अब ये दो केस स्टडीज से आपको ये आइडिया हो गया होगा कि ये चैप्टर जो है बेसिकली एडवर्टीजमेंट और एडवर्टीजमेंट के नतीजे में दे दिए जाने वाले धोखे और एडवर्टीजमेंट की सूरत में सेल बढ़ाना और फिर कस्टमर का डिफरेंट प्रॉब्लम के साथ दो चार होना और फिर उसकी कंप्लेंट और फिर कंपनी का उसके ऊपर डिफेंस और कस्टमर का सफर करना, ये सारी चीजें चैप्टर का हिस्सा है। दिस चैप्टर एग्जामिन्स द मैनी एथिकल इशूज रेज्ड बाय प्रोडक्ट क्वालिटी एंड एडवर्टाइजिंग। द फ्यू फर्स्ट फ्यू सेक्शंस डिस्कस वेरियस अप्रोचेस टू कंज्यूमर इशूज एंड द लास्ट सेक्शन डील विद कंज्यूमर एडवर्टाइजिंग। पहले हम जो चीज शुरू करेंगे वो हम देखेंगे कंज्यूमर प्रोडक्शन इंजरीज एंड द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ मैन्युफैक्चरर्स जो है वो क्या है और क्या क्या इनके ऊपर जो है वो जिम्मेदारी है। सबसे पहले मार्केट्स एंड कंज्यूमर प्रोटेक्शन। अब जब मार्केटिंग होती है तो नॉर्मली कंज्यूमर जो है वो क्या क्या प्रॉब्लम फेस करता है, डेंजरस एंड रिस्की प्रोडक्ट्स जो उसको खरीदने को मिलती हैं तो हर उससे वो सफर करता है और आए दिन हम देखते भी हैं गाड़ियों में आग लग जाना, गाड़ियों का टायर यकदम ब्रस्ट हो जाना, टॉयज का यकदम जो है वो ब्लास्ट हो जाना, मोबाइल फोन की बैटरीज का फट जाना, इस तमाम वो चीजें हैं जो डेंजर है जो कि एक कंज्यूमर प्रोडक्ट खरीदते हुए या खरीदने के बाद फेस करता है। उसके बाद फिर डिसेप्टिव सेलिंग प्रैक्टिसेस यानी कि धोखाधड़ी, जैसे कि कोई शैम्पू जो है वो बाल लंबे नहीं कर सकता है लेकिन ऐसे ऐसे तरीकों से मॉडल्स को हायर करेंगे जिसके ऑलरेडी कुदरती तौर पे बाल अच्छे हैं, उसी को जो है प्रेजेंट करेंगे कि इसके जो बाल हैं ये इस शैम्पू की वजह से अच्छे हुए हैं और वो जो मॉडल है वो भी अपना जमीर बेच के और जमीर फरोशी करके सिर्फ चंद टकों की खातर जो है पूरी कौम के साथ झूठ बोलती है, या कुछ प्लेयर्स होते हैं, क्रिकेट के प्लेयर्स हैं या अदर एक्टर्स हैं, वो सारे के सारे जो है वो चंद चक्कों की खातर जो है अपना जमीर बेचकर पूरी कौम को धोखा देते हैं उस कंपनी के साथ मिलकर, ये कंज्यूमर के लिए प्रॉब्लम है। फिर पुअरली स्ट्रक्चर्ड प्रोडक्ट्स, कई दफा जो प्रोडक्ट्स बनाई जाती हैं वो इंटरनेशनल सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को और प्रोडक्शन स्टैंडर्ड्स को फॉलो नहीं करती हैं, ISO स्टैंडर्ड्स को फॉलो नहीं करती और वो स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्टेड जो चीज़ें होती हैं वो बाद में जल्दी टूट जाती हैं या नुकसान का सबब बनती हैं। फेलियर टू ऑनर वारंटीज, जैसे कि GM मोटर्स ने वारंटी एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया और बहुत सारी कंपनी जो हैं वो ऐसी ही होती हैं, वो ऐसे ही बहाने तलाश करती हैं कि हमें वारंटी जो है वो ना देनी पड़े और कस्टमर के साथ डिफरेंट चलाकियों के साथ जो है वो काम करते हैं। ये इंश्योरेंस कंपनीज के अंदर भी ये बहुत ज़्यादा कॉमन प्रैक्टिस है और अगर ये अपने इसको मजीद प्रैक्टिकल देखना हो तो एक मूवी है इंडिया की ओ माई गॉड, ओ माई गॉड को देखेंगे तो वहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी जो है यही अपने हीले बहाने तलाश कर रही है कि अगर आपकी दुकान जो है एक्ट ऑफ गॉड यानी अल्लाह ताला या नेचर की वजह से गिरती है, जलजला आ जाता है या तूफान आ जाता है, बारिश आ जाती है, उसकी वजह से गिरती है तो उसके ऊपर हम क्लेम नहीं देंगे, हालांकि वो प्रीमियम बंदा इसी रिस्क की खातर ही तो भरता है, लेकिन वहां पे इस तरह की प्ली लेते हैं। फिर डिसेप्टिव एंड अनप्लेजेंट एडवर्टाइजमेंट,
कई दफा धोखा दही और अनप्लेजेंट, यानी कि किसी कल्चर को हिट कर देंगे, किसी फेमिनिस्ट परस्पेक्टिव में बात कर देंगे, कोई किसी मजहब के बारे में बात हो जाएगी। तो ये वो चीजें हैं जो एक कस्टमर जो है फेस करता है, एक कंज्यूमर जो है वो फेस करता है व्हाइल बाइंग द प्रोडक्ट्स, विच इज वेरी डेंजरस। उसके बाद कौन कौन सी मार्केट अप्रोचेस हैं टू कंज्यूमर प्रोटेक्शन, कंज्यूमर प्रोटेक्शन के लिए कौन कौन सी मार्केट अप्रोच अवेलेबल हैं। क्लेम सेफ्टी इज अ कमोडिटी दैट शुड नॉट बी मैंडेटेड बाय गवर्नमेंट। नंबर टू, सेफ्टी शुड इंस्टेड बी प्रोवाइडेड थ्रू द मार्केट। In a market, sellers will provide safety if consumers demand it. In a market, the price of safety and the amount sellers provide will be determined by the cost of providing it and the value consumers place on it. Government intervention in consumer markets makes them unfair, inefficient, and coercive. लिहाजा ये वो अप्रोचेज हैं कस्टमर की प्रोटेक्शन के हवाले से जो कि कंसीडर की जाती हैं, कि फर्दर डिटेल जो है वो हम इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे और उसको डिटेल में देखेंगे कि ये जो अप्रोचेज हैं किस तरीके से कंज्यूमर को बेनिफिट या उसको अफेक्ट करती हैं और जो कंपनीज हैं उनका इसके अंदर जो है वो क्या रोल है। थैंक यू।